ज्ञान सरोवर में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। और आज मैं पंचतंत्र से बहुत ही प्रेरक एक कहानी लेके आई हूँ। कहानी छोटी सी है लेकिन काफ़ी अच्छी है। कहानी का नाम है चालाक सियार। तो चलिए मैं कहानी शुरू करती हूँ। एक था शेर, एक सियार उसका मंत्री था। शेर रोज अपने भोजन के लिए एक जानवर का शिकार करता था। इस शिकार में से एक हिस्सा सियार को भी खाने को मिलता था। मंत्री के रूप में सेवा करने की यही उसकी तनख्वाह थी। एक दिन शेर बीमार हो गया। वह शिकार करने के लिए गुफा से बाहर नहीं जा सका। 2-3 दिन तो बिना खाए बीत गए, मगर तीसरे दिन उसे बहुत जोर की भूख लगी। उसने सियार से कहा, मुझे बहुत जोर की भूख लगी है, पर मैं शिकार के लिए बाहर नहीं जा सकता। तुम जाओ और किसी प्राणी को यहाँ ले आओ ताकि उसे खाकर मैं अपनी भूख मिटा सकूं। सियार ने अपने मन में विचार किया, कोई जानवर अपनी खुशी से शेर के पास क्यों आएगा? अब क्या करूं? बहुत विचार करने पर उसे एक तरकीब सूझी। उसने सोचा, गधा सबसे बेवकूफ प्राणी है, मैं उसे ही धोखा देकर यहाँ ला सकता हूँ। सियार गधे के पास गया और बोला, गधे भाई, मैं तुम्हारे लिए एक खुशखबरी लाया हूँ। जंगल के राजा शेर ने तुम्हें अपना मंत्री बनाने का निश्चय किया है। तुम अभी मेरे साथ चलकर उनसे भेंट कर लो। महाराज फौरन ही तुम्हें तुम्हारा पद सौंप देना चाहते हैं। यह सुनकर गधा बहुत खुश हो गया। वह खुशी खुशी सियार के साथ चल दिया। सियार बातों में उलझाए उसे शेर की गुफा में ले आया। उसे देखते ही भूखा शेर उस पर टूट पड़ा और उसे जान से मार डाला। उसके बाद सियार से बोला, मैं नदी में स्नान करके आता हूँ, तब तक तुम इस शिकार का ख्याल रखना, इसका ध्यान रखना। शेर स्नान करने चला गया। सियार भी बहुत भूखा था। शेर के नदी से लौटकर आने से पहले ही उसने जल्दी जल्दी गधे का दिमाग खा लिया। थोड़ी देर के बाद शेर वापस लौटा। उसने गधे की ओर देखकर कहा, अरे इस प्राणी का दिमाग कहाँ गया? सियार ने मुस्कुराते हुए कहा, महाराज, अगर गधे को दिमाग होता तो क्या वह यहाँ आता? गधे को तो दिमाग होता ही नहीं है। तो आपने देखा इस छोटी सी कहानी में कि कितना आराम से सियार ने शेर, जो कि जंगल का राजा होता है, उसे अपनी चालाकी से, बुद्धिमानी से बेवकूफ़ बना दिया। तो आज की कहानी आपको कैसी लगी? एक लाइक, एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगली बार मैं फिर आऊँगी किसी अच्छी सी प्रेरक कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।